Pakistan is facing a slow-motion tsunami. They need massive additional support. पुत्र बड़े को साडा सोरा आता है भी ये मकान ही देखो घेन घेन अपना ले था पड़वावे मकान तू ना दे ये मकान उन्हें दाई वाला सही थान सा कोई थोड़ा उठा छोड़े हाने भी तू सा अपना बड़ा कमरा इतना बाहु असाई उठी गए उसे पीछे वाला उन्होंने बाद सारा तले कमरा है सारा तले कमरा है वो कमरे जैसा बैठे हैं बाल तब सिलाब आ गया सारा कमरा लौट गया सामान लौट गया कशन बच्चे Hafeez Mai lives in a small village on the banks of the river Indus in Pakistan, with no home of her own, no access to clean water, health care and minimal family income. Her life has always been difficult. मेरा सिलाब है था ऐलान थी रहेगा 4 बजे था रात का वड्डा वेला है ऐलान किते भाई तो सुधर वने सिलाब आंदा पाए इथाला लोग मन ना किथा आंदे असा डिठा ना आज ए ताई सिलाब भाई तो सुधर वनो तो उठी वनो टिबे त वन बाहु ते शुकाट हो पानी दा इमे जे मुश्किल आ शुक इमे शुक आंदा भला तो धार पेड़ी गात के पानी दे विचो बच्चे को चा गयो से भाज गयो से टिबी ते जहाज आला टन टकन ते वाल उमले सामान इथा जो इथा सटण पाएगा इथे इस दिनार इलाके सामान देवण पाएगा हर कहीं चाहता भजा सा रोजा वजा भी मेरा घर लगा है नहीं भिकी में आसी. The monsoon rains began in mid-July 2010, devastating an area of 100,000 square kilometers, from the mountains in the northwest of Pakistan to the coast in southern Sindh. जी आओ वेला तो याद आंदे छोटा वेला तो याद आंदे आज तो हर गाल याद आंदी है आज घर दी बात से न रह गई निके निके बच्चे ना पहुंचने ना कोई कुछ नहीं ना आगे चली घर से काम होने होते आज छोटा वेला याद आंदे घर दा बंदा याद आंदे आज निके निके बच्चे को कोई नहीं माने दे. Over 6 weeks, the floodwaters washed away farms, crops, livestock, factories, schools, and homes. पानी बहुत तेज है चार पानी रलते पाना जितने वो तो बच्चे दे पीछे सिर गोलियां ना है यार कोई अपने बच्चे का तो बाला मत करो उन्हें पर गलगलोई में सारा पैदा कीते थी पानी जके जा गए चले नाला गए उन्हें घुट गई है दाल पेड़ी बिगड़ी द्वारा बंदा लौट गए उस दाए में पैदे रगन पेड़ कीते त्रीची करती थे उते उबरे हाथ करे ना राजा में को गाड़ के नो. Roads, bridges, and infrastructure collapsed. Millions were evacuated to higher ground or left marooned without access to food, clean water, sanitation, or shelter.
Help came from all corners of the world, but it was far from what was needed for a catastrophe of such magnitude. 1 year on, countless families are still in desperate need of clean water, health care, and permanent shelter. एक टीका लगाना दवा दी तो ने कि बोतल लगाऊं ता उनका 500 घेन की दोने 300 घेन की दोने उन्हें आज दौरे सिलाब को लोरते बाल बीमार रहेगा ना उन्हें को बोतल लगा से आपको लगा में खटड़े से तले न ला सकती हम इतनी कमजोरी थी कि यही परेशानी है बोतल टीका लगा से इतनी यादें कहते को उधार में को कौन देवे कि मैं बोतल लगाऊं मैं तो ये सोचे मैं आदिया कोई घर पोरा कर हाँ बैठी कोई मशीन में कुछ मिल बने हा और पोरा घर कर बाम हा भाई अगत दी सोच बाम हा भाई मेरे बाल ही पड़सन पाए कहीं नौकरी लाग वैसन आज चाहिए करे सा खर्चा पानी बालें तो थी वे पिया आपड़ा गुजारा यादें थी वे पिया सा सवेरे उठा फजर नाल बालें तो वजू कराते दर्स भेजा दर्स पढ़न गए स्कूलों तो भैया छुट्टियां गर्मी ने इन्हें पढ़न भी जो से फजर नाल वालू तो उनके बाद पढ़ के बाल आए असा ही थबिया काम कर गिदा आधे घंटे का सफर है उथा वाल गया भी सिलाई की बाल रेस्ट करें पान पी माते घर समाते भैया पिलानी जुल्लू पिया कट्ठे भाई कैसा थी पसी आज दा तर लाई होए फजर को रख शाम दा भी शाम कैसा थी पसी वाल This is not IOM's story, not even the story of the humanitarian response by the government of Pakistan and the international community in the face of the floods that devastated the country on 31st of July 2010. It's a story of a family of 4 children and their mother, Hafeez Mai, and their resilience in the face of this tragic event. IOM is trying to support Hafeez Mai and her family by providing them with a one-room shelter, which is a basic shelter. However, there are so many other families like Hafeez Mai and her children who have not received any assistance yet. Therefore, we kindly ask you to provide us with the funds necessary to help Hafeez Mai and other families to rebuild their lives.